जय श्री राम जी सभी को। तो भाई चेक करें, अपने पास है OnePlus 11R जिसका कि फ्रंट का कांच टूटा हुआ है, स्क्रीन पूरी वर्किंग कंडीशन के अंदर है। ऐसी कंडीशन में आपके पास भी कोई फ़ोन है जिसका कांच टूट गया है, आगे से स्क्रीन पूरी वर्क कर रही है, कोई भी कंपनी का मॉडल है आपके पास जिसकी एज स्क्रीन है या नॉर्मल स्क्रीन है, तो पूरी स्क्रीन चेंज कराने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। खाली ऊपर का कांच चेंज करके बालाजी कम्युनिकेशन पे और आपकी ओरिजिनल स्क्रीन रिपेयर करके देते हैं। देख लीजिए, आते संदीप भाई ने फ्रंट का ग्लास उतार के और अब स्क्रीन बाहर निकाल के इसके ऊपर ओजी क्वालिटी का फ्रंट का ग्लास लगाएंगे और बैक का ग्लास भी चेंज करना है, दोनों ओजी क्वालिटी के लगा के देने हैं। पूरा ओरिजिनल रिपेयर करके दिखा देंगे आपको, ये चेक कर सकते हो। पूरी स्क्रीन उतार के अच्छे से साफ़ सफाई करके और अभी इसी पे कांच लगा के आपको दिखाएंगे। देख लीजिए, कांच लगने के बाद पूरी ओरिजिनल स्क्रीन तैयार हो गई है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो अपने यार दोस्तों को पैसे बचाने के लिए, और चैनल को फॉलो करके रख लो ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और किसी भाई को रिपेयरिंग का कोर्स करना है तो वो भी कोर्स आगे ज्वाइन कर सकता है। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम मेरे भाई।